गाइस ये है Realme C30 फ़ोन, Realme का C30। कुछ ये डिज़ाइन आता है गाइस और बहुत फास्ट है फ़ोन चलने में और बहुत ही कम प्राइस का आता है। सिर्फ 8,000 रुपये का आता है। ये बहुत बढ़िया फ़ोन है और बहुत फास्ट है चलने में। तो गाइस कहीं भी लैग नहीं करता, देखिए आप, कहीं लैग नहीं करता है फ़ोन। ये आप कुछ भी खोल लेंगे इसमें, ऐप खोलेंगे, गेम खोलेंगे, देखिए गाइस गेम खोलेंगे, यहाँ से और गेम प्ले करेंगे, फटाक से गेम खोलते हैं गाइस इसमें, और कहीं भी लैग नहीं करता है गाइस। फ़ोन बहुत ही बढ़िया फ़ोन है। Realme का C30 सिर्फ 7,000 रुपये का आता है सिर्फ। गाइस वीडियो क्वालिटी भी देख सकते हैं आप, वीडियो क्वालिटी देखिए कितनी बढ़िया देता है। वॉइस क्वालिटी भी गाइस देख सकते हैं आप, देखिए वॉइस क्वालिटी भी देखिए